प्रिंस डिलक्स, फिलिप्स वैलियंट लक्स, हाथी। रंग के हुआ है, बाल बड़े हैं और दाढ़ी भी बड़ी है। उन्होंने काले रंग की पैंट और भूरे रंग की टी शर्ट पहन रखी है और ये नजीबाबाद। आचार्य नरेंद्र देव की विशेषता थी। सूर्य रणनीति में नैतिकता के प्रबल समर्थक थे। ऐसा है लोगों को, गरीब लोगों को ये किस तरीके से आप जो है मैनेज कर पाते हैं, कैसे इसका आप प्रबंध करते हैं, ये थोड़ा सा इस पर प्रकाश डालिए आप। जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग एक समाज के लोगों को जोड़े हुए हैं और हर समाज का व्यक्ति जो चाहता है कि मैं ऐसे से जुड़ूं जिसको मैं सहयोग दूं। सोच रहा हूँ अपना बिजनेस तो रोका किसने है? हाँ? रोका तो किसी ने नहीं, पर समझ नहीं आ रहा कि मदद किससे मांगूं। मुझसे। तुमसे? तो अच्छा बताओ फिर। आकाशवाणी है ना, मैंने सुना है उसका नेटवर्क देश भर में फैला है।